यूपी के इटावा में 36 घंटे से लगातार भारी बारिश के चलते जनजीवन हुआ अस्त व्यस्त। आपको बता दें 36 घंटे से तेज बारिश से ग्रामीण क्षेत्रों में बाढ़ जैसी स्थिति पैदा हो गई है। कई मकान गिरकर ध्वस्त हो गए हैं और मकानों में रखा कीमती सामान मलबे में दब गया है। मकानों के गिरने से लाखों रुपए की क्षति भी हुई है और कई लोग गंभीर रूप से घायल भी हुए हैं। बारिश का पानी घरों में भरा हुआ है और मकानों के गिरने का खतरा बना हुआ है। लोग दहशत की जिंदगी जीने को मजबूर हैं। अगर स्कूली बच्चों की बात की जाए तो पढ़ने के लिए गांव से निकलना मुश्किल हो गया है। तेज बारिश ने चारों तरफ के रास्ते बंद कर दिए हैं और मौसम विभाग ने भी भारी बारिश होने की संकेत भी दिए हैं, लेकिन अभी तक प्रशासनिक अधिकारियों की तरफ से कोई भी बड़ी राहत का आदेश नहीं आया है जिससे जनता को कोई सीधे राहत मिल सके। जब इस पूरे मामले पर हमने क्षेत्रीय ग्राम प्रधान से बात की तो उन्होंने बताया कि एसडीएम को सूचना दे दी गई है। क्या नाम है आपका? ये देख रहा हूँ जो आप लोग यहाँ एक साथ एकत्रित हैं, क्या मामला है? पानी जल भराव है गांव के आसपास। क्या नाम है आपका? मेरा नाम देवी चरण है जी, आप प्रधान प्रतिनिधि जी। ये देख रहा हूँ यहाँ जो जल भराव है, क्या मामला है ये मामला क्या है, नाले के लिए मैं ऑनलाइन जिलाधिकारी महोदय जी को भी करवा चुका हूँ, मुख्यमंत्री योगी जी को जी श्रीमान दे चुका हूँ। मैं सारा सिस्टम मंजवा के मैं सरकार से बहुत गुजारिश की है। आपके बहुत ही नज़दीक मुख्यालय लगा हुआ है, आपने अभी तक इन लोगों की शिकायत मुख्यालय नहीं, मैंने दर्ज करवाई है, ऑनलाइन सिस्टम से मैंने दर्ज करवाई है। क्या लग रहा है आपको निजात पाएंगे इससे? नहीं लगता है। क्या लग रहा है, एक तरफ योगी और मोदी सरकार स्वच्छता भारत अभियान में चला रही है, वहीं इस गांव में दिख रहा है कि यहाँ बहुत हालात ख़राब हैं। क्या लग रहा है आपको निजात मिलेगी इस सरकार से? नहीं मिल पाएगी श्रीमान जी। मेरी ग्राम पंचायत छोटी है, उसमें छोटे निधि आता है जिसमें जिससे आप नहीं करवा सकते जी, जिस नहीं 14 में व्यक्ति में जिससे 10.5 लाख रुपये पूरी साल में है। वो नाली खरंजा टूट फूट प्रधान मानदेय वगैरह और नल मरम्मत कई एक प्रकार की जो योजना है उनमें पैसा वो खर्च हो जाता है। नाले के लिए तंगड़ी ही वो चाहिए निधि। तो आपने अभी तक जिलाधिकारी से सूचना की है? जी जी, ऑनलाइन से भी किया है और मैं स्वयं मिला भी हूँ। क्या आपको आश्वासन दिया गया? उन्होंने क्या कहा था कि 1 माह के अंदर मैं किसी पंचायतों से पैसे ऐसे कटवा के मैं ऊपर से आदेश करवा दूँ। अब ये यहाँ से जल भराव इतना तेज हो चुका है जो आपने अभी तक सूचना की दोबारा? नहीं, दोबारा सूचना दोबारा कम 2-3 बार मिले। मैं एसडीएम साहब को भी बता चुका हूँ, लेखपाल साहब भी आए थे सवेरे, सचिव हमारी सचिव अंजुला यादव और लेखपाल साहब दोनों लोग बरसत में। क्या नाम है लेखपाल का? लेखपाल का राम कुमार बरुआ। उन्होंने क्या आश्वासन दिया आपको? उन्होंने ये कहा कि नाला जो है आपका वो हम नाप दे रहे, चल के आप खुदवाएं। तो जल भराव के माध्यम से अभी सिस्टम नहीं खेतों वालों ने बनने दिया, तो वो भूल गए कि वो पानी आप प्रधान जी उससे निकलवाइए पंपन सेट इंजन से। तो मैं इंजन धरवा रहा हूँ। और यहाँ शौचालय की क्या व्यवस्था है? शौचालय की 244 शौचालय मिले थे हमें शासन से, 244 शौचालय पूर्ण है। यहाँ लग रहा है सफाई कर्मी की व्यवस्थाएं गड़बड़ है। सफाई कर्मी आता है क्या? सफाई कर्मी जिले पे अटैच कर देते हैं जिलाधिकारी महोदय जी, तो वो वहाँ अटैच रहता है। अभी छुट्टी जब उससे खत्म हुई अपने आपके यहाँ कितने दिन ड्यूटी करता है? हमारे यहाँ 6 माह से लगभग 1-2 माह ड्यूटी की होगी, 4 माह मुख्यालय में लगा। हफ्ते में कितने दिन आता है? हफ्ते में 4 दिन 5 दिन आता है। अब देखना होगा कि जल भराव से ग्रामीणों को कब निजात मिल पाती है या फिर प्रशासन इंतजार कर रहा है किसी बड़े हादसे का। इटावा से टीम टीवी 30 इंडिया के साथ राम कुमार राजपूत की रिपोर्ट। अपने आसपास की लेटेस्ट खबरों के लिए टीवी 30 इंडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।